कमजोर दिल वाले और अपने बालों से प्यार करने वाले लोग इस वीडियो से दूर रहें, क्योंकि इस वीडियो में घटित घटनाएं आपके बालों के लिए हानिकारक साबित हो सकती हैं। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। आपका भाई हमजा शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद। अभी ज़्यादा इंट्रो वगैरह देने का दिल नहीं कर रहा। पहली चीज़ तो आई एम सो सॉरी कि मैं बहुत ज़्यादा दिनों, सालों, महीनों, अरसों और काफ़ी ज़्यादा जो कुछ भी होता है, सेंचुरीज, जो कुछ भी होता होगा, बहुत ज़्यादा टाइम बाद आया हूँ मैं। खैर, मुझे लग रहा है मैं ज़िंदगी की बहुत बड़ी एक गलती करने जा रहा हूँ। जैसा कि तुम्हें पता है, मेरे बाल पहले ऐसे हुआ करते थे, फिर ऐसे हुए, उसके बाद तुम्हारा भाई कुछ ख़तरनाक अपने बाल करके घूम रहा था। फिर बाद में मैंने सोचा क्यों ना अपने बाल कटवा दिए जाएं, और कटवा भी लिए मैंने। अब जैसा कि देख सकते हो, वाह क्या बड़े बड़े बाल हैं मेरे अभी तक, ठीक ठाक, मतलब इतना भी कुछ खास नहीं। तो बस सोच रहे हैं हम मुंडन करवा लें अपना, मेरा मतलब पूरी तरीके से ये साफ़ करवाना, क्योंकि देखो थोड़ी सी हेयर प्रॉब्लम्स कह लो या फिर ऐसे कह लो कि मुझे ऐसा लगता है। तो बस ये बताने आया हूँ मैं वीडियो में कि मुझे ज़िंदगी की अपनी सबसे बड़ी गलती लग रही है, भूल लग रही है कि कहीं मैं बाद में पछताऊँ ना। लेकिन एक बार फैसला हो चुका है, जो किसी और ने नहीं, मैंने खुद स्वयं माई सेल्फ ने लिया है। तो जाते हैं। अभी फ़िलहाल मैं खड़ा हुआ हूँ यहाँ पे, पीछे मेरे मस्जिद दिख रही होगी AMU की बड़ी, और कैप लेने गया था मैं। तो ठीक है, चलो अभी फ़िलहाल चलते हैं अपने ट्रस्टेड बार्बर के पास और देखते हैं कि इसके भी वो 50 ही रुपये लेगा या फिर थोड़े बहुत कम कर लेगा, क्योंकि यार मेहनत तो उसे करनी नहीं है, वैसे बस उस तरह लेना और झाई करना है। ठीक है, तो चलते हैं अभी फ़िलहाल। चश्मा लगा के बाहर निकल जाओ, सारी धूप चली जाती है, मजाक से हट के सब चली जाती है। मुझे एंड टाइम पे क्यों ऐसा लग रहा है कि मेरा फैसला सही नहीं है। साला अब तो ले लिया फैसला, जाना पड़ रहा है, जाना पड़ेगा भी। मेरे को ये ना आफ्टर इफेक्ट्स वाली चीज़ें, नाई की दुकान में होते हो तो बहुत अच्छी लगती है कटिंग, फिर घर पर आके एकदम ये क्या है, बाकी 10-15 दिन में भी ठीक हो जाते हैं। लेकिन जब बाल बिल्कुल गायब हो जाएंगे तो मुझे बताओ, अब तो नाई की दुकान में भी शायद अच्छे ना लगे। ये भी देखते हैं। हाँ, लेकिन एक बात है, वीडियो में नहीं दिखाऊंगा मैं अपनी चाँद, वीडियो में मैं कैप ही पहन के आऊँगा। तो मैं बस ये देखा, मैं नाई की दुकान के अंदर घुसा, उससे बातचीत करी और बस बाहर निकल आया। फिर बाद में मेरी तुम इतना ही हिस्सा देखोगे। फाइनली बहुत ज़्यादा सोच विचार करने के बाद मैं आ गया हूँ यहाँ सलून में। इनसे भी 10 बार पूछा है मैंने क्या करना चाहिए। हाँ भाई साहब, हाँ भैया, ओ भाई हाय कर दो। चलो खैर, होते हैं। तो अब ये रहे मेरे बाल, बस इतना ही है और मैं इससे ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा। अब तुम लोग मुझे कैप में ही देखना। तो गाइस, मैं बना हुआ हूँ फिलहाल गरीबों का मोटा वाला नेजी, और मैं कैप वैप लगा के एकदम बढ़िया होगा। ये अभी लेके आया था मैं कैप बिल्कुल। तो बस चलते हैं अभी बहुत ही तेज़ी में घर, गंजी नहीं दिखानी। तो गाइस, क्या हाल है? वहाँ से बाल बाल कटाने के बाद मैं यहाँ पर आ गया और बस घर पे हूँ मैं। और साथ ही अभी मेरा रिसेंटली एक पार्सल डिलीवर हुआ है, तो सोचा वो भी इसी वीडियो में शेयर कर देता हूँ, क्योंकि वीडियो छोटी सी है, वरना तो मैं यहाँ पर ऐड कर सकता था इस वीडियो को। वो है कीबोर्ड और माउस, जो कि मैंने अभी रिसेंटली मंगाया है, क्योंकि मेरा जो लैपटॉप है उसे कीबोर्ड की ये दिक्कत आ रही है कि जब गेम वगैरह में खेलता हूँ या कुछ भी ऐसा काम करता हूँ मैं, और अगर बीच में कुछ दिक्कत आ जाती है तो उससे मैं हाथ वाथ मार देता हूँ। ठीक है, अब हाथ मारने से इसका जो कीबोर्ड का पूरा इसका लैपटॉप का कीबोर्ड है, उसकी तो रेड हो जाएगी। तो इसलिए मैंने एक दूसरा अच्छा सा सादा सा एक हल्का फुल्का कीबोर्ड मंगा लिया है, जो कि 8 GB में है, मतलब काफ़ी बढ़िया। भी दिखाता हूँ आगे, बहुत ज़्यादा बेहतरीन। खैर, मैं उसकी अभी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले बताना चाहता हूँ कि अभी आगे भी बहुत जल्द एक वीडियो आएगी, क्योंकि अपना AMU का सर सैयद डे भी करीब है, और सर सैयद डे पे तुम जानते हो तुम्हारा भाई ज़रूर वीडियो बनाता है। ठीक है, तो अब जब वो होगा तो होगा, क्योंकि मुझे पता अभी मेरे पास टाइम नहीं है। ब्लॉग बना दी बहुत बड़ी बात है, मैंने इसे एडिट कब करूँगा इसका मुझे आता पता बिल्कुल भी नहीं है। तो ठीक है, अभी फ़िलहाल चलते हैं अपने कीबोर्ड वगैरह की तरफ और देखते हैं क्या है, कैसी कहानी है। तो ये आ गया है, मैं वैसे बाहर निकाल के ले आया हूँ सारे पट्टे पन्नों वगैरह में से। ये रखा है अपना लैपटॉप, ये मेरे ईयरबड्स हैं अंडे वाले, बाकी ये ट्राइपॉड रखा है, घर थोड़ा गंदा पड़ा है हर बार की तरह। तो अभी इसे निकाल देते हैं जल्दी से फटाफट से। कहाँ से निकलेगा ये?
कहीं ऐसा ना हो ये दूसरी बार निकालने से पहले ही टूट जाए। तो ये रहा भाई कीबोर्ड, लगा दिया है यहाँ पे। और इसका ये तार अच्छा, तार वाला मंगाने का सबसे बड़ी ये वजह एक और है कि वायरलेस वाले में जो है ना अटका मटकी बहुत होती है, ये तार वाला अटकता नहीं है। हाँ, इसका तार ज़रूर अटक जाता है। अब हो जा, ये RGB है क्या मैंने बताया। तो इसका मज़ा लेते हैं लाइट्स ऑफ करके। ये माउस के साथ एक C टाइप OTG आया है। मैंने लैपटॉप में लगाने की कोशिश करी लेकिन लगा नहीं, इसी से काम चलाना पड़ेगा, टाइप A से। सो गाइस, लाइट्स ऑफ। और ये रहा मेरा सेटअप ख़तरनाक सा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो शुरू तो हो चुका है, आप क्या ही शुरू करेंगे। तो गाइस अभी क्या कहते हैं, ये मेरा हल्का फुल्का मैंने दिखाया। रुको अभी इसका एक सिनेमैटिक करके बढ़िया वीडियो चलाता हूँ मैं। और यही है मतलब ये कुल मिला के वैसे मेरे साथ हुई ट्रेजेडी का व्लॉग। इसका हाईलाइट तो यार ये था कि मैं जो अपने बाल कटा, इसका हाईलाइट तो यार ये था कि मैंने अपने बाल कटाए। ये जो गंजी करा ली है मैंने, जिसे मैं दिखाना नहीं चाह रहा हूँ, ये दिखाना था मुझे। खैर लेकिन पता नहीं कैसे कीबोर्ड और ये माउस का ही बन गया बस, क्योंकि मैंने सोचा आ गया है तो दिखा देता हूँ। बाकी तुम सिनेमैटिक वीडियो वगैरह देखो और फिर आगे आउटर वगैरह करते हैं, ख़त्म करते हैं बस। बस ऐसा था कुछ, ये सब मतलब मामला मैंने तुम्हें दिखा दिया। अब बस यार ये छोटा सा ब्लॉग है, छोटी सी वीडियो है, इसको यहीं तक रखते हैं, इसको यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अब सेकंड डे वाले दिन मिलेंगे, तब तक के लिए जो लोग नए आए हो सब्सक्राइब कर दो चैनल को, इस वाली वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करके बताओ क्या है। और अगर अच्छा चाहिए था मुझे कीबोर्ड और अच्छा लेना चाहिए था तो वो बताओ, जैसा भी ये बताओ कमेंट्स में। फालतू के कमेंट किसी के नहीं होने चाहिए। खैर इंगेजमेंट बढ़ाओ इसकी, मेरे चैनल की थोड़ा, मतलब अभी बस वीडियो आने वाली है MU वाली भी, और उसे भी थोड़ा प्यार मोहब्बत दिखाओ। ऐसे तो मैं पिछली साल वाली को दिखाई थी और पिछली साल वाली को भी दिखाई थी। और बस यही कहना चाहूँगा कि इंतज़ार कर लो, ठीक हो, टाइम वगैरह मिलता रहता है, बनाता रहता हूँ, वरना कहाँ बना पाता हूँ मैं आजकल वीडियोज़ वगैरह। और बस बेल आइकन जो आता है ना सब्सक्राइब के आगे, वो ही प्रेस कर लेना, वो बताना भूल गया था मैं, ठीक है। बाकी अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट शॉर्ट में, कहीं पर भी कैसे मिल सकता हूँ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, बाय। जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियोस को जल्द से जल्द देख सको।